और अभी आपको बताते चलें, दुबई से कराची आने वाली बड़ी परवाज़ बड़े हादसे से बाल बाल बच गई। बताया गया है कि मुसाफिर तैयारा परिंदों के बड़े झुरमुट से टकरा गया। दुबई से उड़ान भरने वाली ये परवाज़ पाकिस्तानी एयरलाइंस की, जहां पर खौफनाक हादसे का शिकार होने से बाल बाल उस वक्त बची जब परिंदों का बड़ा झुरमुट तैयारे से टकराया और तैयारे की बाईं जानिब जो है वो यहाँ पर चिंगारियां दिखेंगी, जिसके हवाले से कहा गया कि इंजन जो है वो बाल बाल बच गया। तो हम आपको बताते चलें कि कराची एयरपोर्ट के इतराफ में बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो गोश्त फेंक देते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर खौफनाक हादसा पहले भी देखे गए हैं। ताहम बताया गया है कि ये तैयारा, जिसमें कुल 126 मुसाफिर सवार थे, बताया गया है कि तैयारा बुरे तरीके से अफसोसनाक हादसे का शिकार हो सकता था। ताहम पायलट की महारत से तैयारे को बाहिफाजत एयरपोर्ट पर लैंड करवा लिया गया है।